कहानी है उस बर्फ की जो सदियों से चुप थी मगर अब पिघलते हुए बोल रही है। ये कहानी है अंटार्कटिका की, हमारी धरती के उस कोने की जहां दुनिया की 90% बर्फ जमी है और जहां से मानवता की सबसे बड़ी चेतावनी उठ रही है। साल 2024 में नासा और यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने जो डेटा जारी किया उसने पूरी दुनिया के वैज्ञानिकों को चिंता में डाल दिया। अंटार्कटिका की बर्फ अब पहले से कहीं तेजी से पिघल रही है और अगर ऐसा चलता रहा तो आने वाले 100 सालों में हमारी धरती वैसी नहीं रहेगी जैसी आज है। अंटार्कटिका धरती का सबसे ठंडा, शुष्क और वायुमंडलीय रूप से स्थिर क्षेत्र है। यहां कुल बर्फ की मात्रा इतनी है कि अगर सारी बर्फ पिघल जाए तो समुद्र का जलस्तर 58 मीटर तक बढ़ सकता है। इससे भारत के मुंबई, कोलकाता, बांग्लादेश, नीदरलैंड और अमेरिका के न्यूयॉर्क जैसे शहर पानी में डूब जाएंगे। एक वैज्ञानिक रिपोर्ट के अनुसार 1992 से लेकर 2023 तक अंटार्कटिका ने 2.7 ट्रिलियन टन बर्फ खो दी है। जैसे जैसे बर्फ पिघलती है, जमीन और समुद्र सूरज की अधिक गर्मी सोखने लगते हैं, जिससे धरती का तापमान और भी तेजी से बढ़ता है। इससे ग्लोबल वार्मिंग का दुष्चक्र शुरू हो जाता है। वैज्ञानिकों ने अंटार्कटिका की बर्फ में 30,000 से 50,000 साल पुराने बैक्टीरिया और वायरस पाए हैं। जैसे जैसे ये बर्फ पिघलती है, ये पुराने माइक्रोब्स वातावरण में फिर से सक्रिय हो सकते हैं, जिससे भविष्य में नई महामारियां फैलने का खतरा है। अंटार्कटिका का थ्वाइट्स ग्लेशियर, जिसे वैज्ञानिक डूम्सडे ग्लेशियर कहते हैं, तेजी से खिसक रहा है। ये अकेला ग्लेशियर अगर टूटता है तो अकेले ही समुद्र स्तर को 65 सेंटीमीटर तक बढ़ा सकता है। अगर समुद्र का स्तर 1 मीटर भी बढ़ा, भारत में 1 करोड़ से ज्यादा लोग विस्थापित हो सकते हैं। बांग्लादेश का 1/3 हिस्सा पानी में डूब सकता है। पूरे विश्व की 60% जनसंख्या जो तटीय क्षेत्रों में रहती है, सीधे प्रभावित होगी। ये लड़ाई सिर्फ पर्यावरण की नहीं है, बल्कि मानव अस्तित्व की है। अगर हम अभी नहीं जागे तो आने वाली पीढ़ियां हमें माफ नहीं करेंगी। अगर आपने ये कहानी ध्यान से सुनी तो यकीन मानिए आप भी उस बदलाव का हिस्सा है जिसकी आज इस दुनिया को सख्त जरूरत है। और अगर आप चाहते हैं कि ऐसी ही सच्ची, ज्ञान से भरपूर और आंखें खोल देने वाली कहानियां हर घर तक पहुंचे, तो हमारे YouTube चैनल भारत नमन को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद।